फिल्म ब्रदर्स में अपनी दमदार बॉडी एंड फिटनेस के चलते काफी सुर्खियों में रहे सिद्धार्थ मल्होत्रा नजर आए सेलिब्रिटी फिटनेस ट्रेनर मारिका की बुक लॉन्च पर, जहां सिद्धार्थ ने ब्रदर्स में अपने वेट और फिटनेस बॉडी का राज शेयर किया कि किस तरह उन्होंने मारिका की टिप्स को फॉलो किया था। सिद्धार्थ से जब बॉलीवुड स्टार्स की फिटनेस पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि सलमान, ऋतिक और संजय दत्त काफी फिट लगते हैं। एक्ट्रेसेस की फिटनेस पर सवाल पूछे जाने पर उन्होंने दीपिका पादुकोण, कैटरीना कैफ और जैकलीन फर्नांडिस का नाम लिया, पर सिद्धार्थ रूमर्ड गर्लफ्रेंड आलिया भट्ट का नाम लेने से कतराते दिखे। तब जर्नलिस्ट के बार बिकनी बेग आलिया की फिटनेस के बारे में सवाल पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि वो काफी लवली लगी। You took a lot of names. You took Katrina's name. You took Deepika's name. You didn't take Alia's name. I know Jacqueline's name. You didn't take Alia's name. But she has been trending. Her bikini body in Shandar has received a lot of applause. Have you seen it? What is your take on it? I have seen the Shandar trailer and it seems extremely exciting and entertaining. I know the director also, जो Phantom में मैं काम कर चुका हूँ पहले, and yeah, I think it looks like a very fun love story with a lot of quirk. Excited to see Shandar. What about Alia? And Alia looks lovely. I've just worked with Alia and Kapoor and Sons.